Hope you all are fine and healthy. As you know, we have started our chapter number 4. The name of the chapter is Heal. This is our part 2. Before starting the part 2, let's revise what we have learned in part 1. In part 1, I tell you about the heat. What is a heat? Heat is a form of energy. Then heat gave us too much hotness. So how we know that the surroundings is very hot or cold? So we can identify by measuring the temperature. By knowing the exactly temperature, we can identify the how much the object is heat, was hot or a cold. I have taught you about the device which is used to measure the temperature. It is thermometer. So thermometer is an instrument which is used to measure the temperature. Then I taught you about there are two types of thermometer. First is clinical thermometer and second is laboratory thermometer. From the name we are clear, clinical thermometer means that the thermometer which is used in the clinics, which are used by the doctors, to measure our body temperature. What the doctor do? Doctor first of all measure our body temperature. By which instrument we measure the temperature? By using the clinical thermometer. Then the second type of thermometer is a laboratory thermometer. So laboratory thermometer means jo lab mein use hota hai. Okay, as about detail, we have already started about the clinical thermometer. Now in this part, we will study about the laboratory thermometer. See, this is a laboratory thermometer. The temperature of other object once a such thermometer is known as the laboratory thermometer. Aise thermometers, jo dusri cheezon ke bhi temperature naate, jo clinical thermometer tha, wo sirf humare human body ka temperature मेजर करता था, लेकिन लैबोरेटरी थर्मामीटर हर एक किसी का, वाटर का, लिक्विड का, गैस का, हर किसी का टेम्परेचर क्या कर सकता है, इजी मेजर कर सकता है. द थर्मामीटर इज जनरली फ्रॉम -10 डिग्री सेल्सियस टू 110 डिग्री सेल्सियस. इसकी रेंज कितनी होती है? -10 डिग्री सेल्सियस टू 110 डिग्री सेल्सियस. दिस इज द रेंज ऑफ द क्लिनिकल थर्मामीटर. सी, this is a laboratory thermometer. ये कौन सा thermometer है? It is a laboratory thermometer. Its range is from -10 degree Celsius to 100 degree Celsius. Okay, this is a clean laboratory thermometer. Are you able to see this? Okay, this is a bulb. This bulb contains the mercury. इस bulb में क्या होता है? This bulb contains the mercury. So when this laboratory thermometer is dipped in a water, जब भी हम इसको water में या किसी भी solid particle में जब इसको dip करते हैं, so the mercury inside this bulb start rising. वो धीरे धीरे अंदर एक glass tube होती है, उस glass tube से वो क्या होती है, धीरे धीरे ऊपर जाने लगती है, and by seeing that we can exactly measure the temperature. Okay students, now how to use laboratory thermometer? अब हम laboratory thermometer कैसे use कर सकते हैं? So dip the thermometer in water so that bulb is immersed in water but does not touch the bottom or the sides of the container. जैसे मैंने आपको दिखाया कि laboratory thermometer एक bulb था, वो bulb आपको क्या करना है? Water में dip करना होता है. वाटर में जब डिप कर रहे थे तो आपको दो क्या रखनी होती है, एक तो आपको ये देखना होता है कि वो उस साइड को टच नहीं कर रहा हो और वो बॉटम को भी टच नहीं करे, वो बॉटम से थोड़ा क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए. होल्ड द थर्मामीटर वर्टिकली. हमेशा आपको थर्मामीटर कैसे रखना है? स्ट्रेट रखना है, बिल्कुल स्ट्रेट. इफ वी मेजर द थर्मामीटर एंड रिमूव द थर्मामीटर आउट ऑफ वाटर द लेवल ऑफ मर्करी बिगिंस टू फॉल. मर्करी तभी राइज होती है जब वो वाटर में होती है. जैसे ही आप उसको वाटर से बाहर निकाल दोगे, उसका मर्करी लेवल स्टार्ट राइज डाउन, वो धीरे नीचे क्या हो जाएगा, फॉल होने लगेगा. लेकिन अगर आपको एग्जैक्ट टेम्परेचर चाहिए तो आपको वाटर के अंदर जब आपने थर्मामीटर रखा है तभी आपको टेम्परेचर देखना होता है. दिस मीन्स दैट द टेम्परेचर मस्ट बी रीड बाय द थर्मामीटर इज इन वाटर. इसलिए आपको अगर थर्मामीटर की एग्जैक्ट मीनिंग देखनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जब वो वाटर के अंदर आपने थर्मामीटर रखा है तभी आपको उसको क्या करना है, मेजर करना है, टेम्परेचर को देखना है. अदरवाइज व्हेन यू टेक आउट द थर्मामीटर फ्रॉम वाटर द टेम्परेचर और द मर्करी इनसाइड द थर्मामीटर विल स्टार्ट फॉलिंग, है ना, सो यू विल नॉट गेट द एग्जैक्ट टेम्परेचर. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट द एग्जैक्ट टेम्परेचर व्हेन द थर्मामीटर इज इनसाइड द वाटर. Now precautions. In addition to the precautions needed while reading a
should be kept upright, not tilted. आपको जो थर्मामीटर है वो हमेशा अपराइट रखना होता है, सीधा रखना होता है, टिल्ट नहीं करना होता है. ये मैंने आपको क्लिनिकल थर्मामीटर में भी एक्सप्लेन किया था. वी शुड ऑलवेज कीप द थर्मामीटर स्ट्रेट वर्ड अपराइट, नॉट टिल्टेड. उसको झुका के नहीं रखना है. बल्ब शुड बी सराउंडेड फ्रॉम ऑल साइड्स बाय द सब्सटेंस ऑफ विच द टेम्परेचर इज टू बी मेजर्ड. द बल्ब शुड नॉट टच द सरफेस ऑफ द कंटेनर. ये हमने आगे पढ़ लिया कि जो बल्ब होता है, जो हमारा थर्मामीटर का बल्ब होता है, दिस इज द बल्ब ऑफ द थर्मामीटर. ये बल्ब होता है, दिस इज द बल्ब ऑफ द थर्मामीटर. सो दिस बल्ब शुड बी इन साइड द वॉटर. जिस भी चीज का आपको टेम्परेचर मेजर करना है, आपको उसके अंदर पूरा रखना है. ये नहीं आधा अंदर आधा बल्ब. डोंट डू दिस. When you have to measure, keep the bulb properly inside the water and then measure. And be careful that it should not touch the sides of the container. मतलब जो भी वॉटर, जिस भी कंटेनर में वॉटर पड़ा उसकी साइड को ये थर्मामीटर टच नहीं करना चाहिए. ओके, नाउ वी विल सी व्हाई डू वी यूज मर्करी इन थर्मामीटर. इतने सारे लिक्विड्स होते हैं चीजों के लिए, बट व्हाई ओनली वी यूज द मर्करी इन थर्मामीटर. सो लेट्स सी. मर्करी इज अ गुड कंडक्टर ऑफ हीट. सो मर्करी लेवल इंडिकेट्स द टेम्परेचर एज क्विकली एज पॉसिबल एंड एक्यूरेटली. जो मर्करी होता है वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है. मतलब जैसे उसको हीट मिलती है वो इजिली क्या हो जाता है, अपना लेवल राइज कर देता है ना. इसकी वजह से हमको क्या मिलती है, प्रॉपर और एक्यूरेट टेम्परेचर मेजरमेंट होती है. मर्करी एज अवेलेबल इन अ प्योर फॉर्म. बाकी जितने भी केमिकल्स होते हैं दे आर इन प्योर फॉर्म, बट मर्करी इज ओनली द केमिकल विच इज इन प्योर फॉर्म. मर्करी इज अटैचिंग एंड ब्राइट सो दैट मूवमेंट ऑफ मर्करी इनसाइड द कैविटी इज इजीली विजिबल. जो मर्करी होती है वो क्या होती है, वो इजिली विजिबल हो जाती है कैपिलरी ट्यूब. जो ग्लास ट्यूब होती है ना थर्मामीटर के अंदर, वी कॉल इट अ कैपिलरी ट्यूब. सो कैपिलरी ट्यूब इज फ्रॉम इन अ कैपिलरी ट्यूब वी इजिली सी द मर्करी बिकॉज मर्करी इज वेरी ब्राइट केमिकल. मर्करी डज नॉट स्टिक टू द ग्लास सरफेस सो इट कैन मूव फ्रीली इनसाइड द कैपिलरी ग्लास ट्यूब. अब जो मर्करी होती है वो ग्लास ट्यूब में स्टिक नहीं होती. जैसे आप वाटर, जब वाटर को एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में शिफ्ट करते हो तो क्या होता है, कुछ वाटर की ड्रॉप उस कंटेनर में रह जाती है. और भी ऐसे बहुत सारे केमिकल्स हैं, लेकिन मर्करी एक ऐसा केमिकल होता है जो इजिली क्या हो जाता है, वहां पे बिना स्टिक के इजिली फॉल होने लगता है कैपिलरी ट्यूब में. इसलिए हम मर्करी को ज्यादा यूज करते हैं ना थर्मामीटर. देखो पहले के टाइम पे तो हमारे पास ऑप्शन नहीं था, इसलिए हम क्या यूज करते हैं, मर्करी. लेकिन जब उन्होंने, जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने रिसर्च की, दे फाउंड आउट दैट केमिकल मर्करी इज अ वेरी टॉक्सिक सब्सटेंस. बहुत बार ऐसा होता है लैबोरेटरीज में, व्हेन द थर्मामीटर ब्रेक डाउन, सो व्हेन द थर्मामीटर ब्रेक डाउन इनसाइड द मर्करी इज नॉट डिस्पोज्ड इजिली. वो इजिली डिस्पोज नहीं होता है. इट हार्म्स अवर सॉइल, इट हार्म्स अवर लैंड. So that's why the scientists have discovered the digital thermometers. Digital thermometers does not use the mercury. उनमे thermometers में mercury नहीं होता है. They can easily measure the temperature. That's why nowadays doctors mostly use the digital thermometers. Now kinds of clothes we wear in summer and winter. अब हम कौन कौन से clothes पहनते हैं? This is the last topic, okay? But in between there is a topic that I will explain in part 3. Kinds of clothes we wear in summer and winter. हम कौन से clothes पहनते हैं winter and summer में? All hot bodies radiate heat. जितनी भी hot bodies होती हैं, sun है, जितनी भी चीजें गर्म होती हैं, वो सब क्या करती है? Heat को radiate करती हैं. When this heat falls on some object, a part of it is reflected, a part of it absorbed, and a part may be transmitted. जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट में जब हीट आती है तो क्या होता है, कुछ पार्ट वो पार्ट जिसमें भी, जैसे क्लोथ्स में गई, ठीक है, तो क्लोथ्स में जैसे ही वो हीट जाती है तो वो क्लोथ्स क्या करते हैं, हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ क्लोथ्स रिफ्लेक्ट कर देते हैं और कुछ ट्रांसमिट कर देते हैं. एक जगह से दूसरी जगह से क्या कर देते हैं, ट्रांसमिट कर देते हैं. द टेम्परेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट इंक्रीजेस ड्यू टू एब्जॉर्ब पार्ट ऑफ द हीट. जिसने भी कोई
इंक्रीज हो जाएगा। क्वेश्चन, व्हाई इट इज मोर कंफर्टेबल टू वियर व्हाइट और लाइट कलर क्लोथ्स इन द समर एंड द डार्क कलर क्लोथ्स इन द विंटर। As you see that when a mother always says that in summer season wear the light or a white color clothes while in winter wear the dark clothes color. Why this happens? See here. Dark surfaces absorb more heat and therefore we feel comfortable with the dark color clothes in the winter. In winter seasons we want heat, है ना? So dark color objects absorb the more heat as compared to white or a light color clothes. So that's why in winter we prefer to wear a dark color clothes because it absorbs the more heat as compared to the light color clothes. Light color clothes reflect the most of the heat that falls on them and therefore we feel more comfortable wearing them in the summer season. In summer season we need the coldest, है ना? So what will happen? So the light color clothes reflect the heat. जो लाइट कलर क्लोथ होते हैं वो क्या करते हैं, हीट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं। हीट रिफ्लेक्ट हो गई सो दे कैन नॉट एब्सॉर्ब द हीट। इफ दे विल नॉट एब्सॉर्ब द हीट सो द अपर सराउंडिंग ऑफ अ बॉडी विल बी कोल्ड। सो दैट्स व्हाई वी प्रेफर द लाइट कलर क्लोथ और व्हाइट कलर क्लोथ इन द समर सीजन। वूलन क्लोथ्स कीप अस वार्म इन विंटर। वूलन क्लोथ्स हम हमको वार्म क्यों रखते हैं? In the winter, we use woolen clothes. Woolen is poor conductor of heat. Moreover, they are trapped in between the wool fibers. अब क्या होता है कि winter season जब आती है तो in winter हम ज्यादातर woolen clothes prefer करते हैं। Why we prefer the woolen clothes? Because wool traps the more heat and more air. जितनी भी heat air, heated air होती है उसको wool क्या करता है अपने अंदर absorb कर लेता है। So the air prevents the flow of heat from our body to the cold surrounding. तो air क्या करती है heat को हमारी body तक आने को cold जो जो ठंडी surroundings होती है वो हमारी body तक पहुंच नहीं पाती क्योंकि पूरे woolen clothes क्या करते हैं hot air अपने अंदर trap कर देते हैं। So we feel a warm. Okay, that's why we prefer to wear a woolen clothes in a winter season. Okay students, so we will chapter up to this topic. Thank you. Have a nice day ahead.